ऐसी तैयारी चल रही है तुम्हारी। 736 टीचर की भी वैकेंसी आ चुकी है। तो वही सीटेट के पेपर हुए थे, 3 पेपर करवा दिए, एक आखिरी पेपर रहता वो भी मैं जल्दी ही करवा दूंगा। तो जिसकी एलिजिबिलिटी है भाई सारे के सारे पेपर भरो, ठीक है। पता नहीं है कौन सा पेपर कितने बड़े लेवल पर लीक हो जाए और कौन सा लीक ना हुआ है, ठीक है। अब जैसे KVS के पेपर लीक हो जाते हैं, जबकि ग्रुप डी और हरियाणा पुलिस के पेपर सही तरह हो जाते हैं, ठीक है। तो अपने सारे पेपर भरो, पता नहीं है किस में नौकरी लगेगी, और तैयारी करते रहो, ठीक है। ये ऐसे आप देख भी सकते हो और टेलीग्राम चैनल से PDF भी ले सकते हो।